أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين سورة البقرة 31 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين بسم الله الرحمن الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سورة بقرة آيت نمبر 31 کا grammatical analysis شروع کرتے ہیں سب سے پہلے ہم آیت کو پارٹس میں ڈیوائڈ کر لیں گے وقف کی علامات کے مطابق اس آیت کے دو حصے ہوں گے آیت کے پہلے حصے میں ہمیں ایک حرف ادب سنوا نظر آ رہا ہے حرف ادب کی وجہ سے اس آیت کے حصے کو بھی ہم دو حصوں میں تقسیم کر دیں گے اب اس آیت کے تین حصے ہو گئے ایک حصہ وعلمہ سے لے کے کلہا تک اور دوسرا حصہ سما سے لے کے الملائکتی تک اور تیسرا حصہ فقالا سے لے کے صادقین تک آیت کے پہلے حصے میں حروف اسماء افعال اور ضمائر کو کلر دے لیتے ہیں پہلے حصے میں واو حرف ہے ریڈ کلر میں ہوگا آدمہ الاسماء کلا اسم ہے بلو کلر میں علامہ فعل ہے گرین کلر میں نظر آئے گا ہاں ضمیر مجرور متصل ہے اورنج کلر میں ہوگی اس حصے کا تجزیہ شروع کرتے ہیں واو کو ہم استنافیہ لیں گے علامہ عین لام میم مادہ سے فعل ماضی معروف ہے صحیح فعل ہے باب تفعیل سے علامہ یعلم تعلیما دو مفعولوں کے ساتھ آتا ہے دونوں بنفس ہی آتے ہیں واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے ہوا ضمیر مستتر اس کا فاعل ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے سکھایا آدمہ مذکر ہے اس میں علم ہے واحد ہے منصوب ہے غیر منصرف اسم ہے الاسماء جمع ہے مذکر ہے معرفہ ہے منصوب ہے اور اس کا ترجمہ ہوگا تمام کے تمام اسماء کلہ اس کی تاکید کے لیے آیا ہے یہ تاکید معنوی کے لیے آتا ہے تاکید معنوی میں کچھ کلمات کو بولا جاتا ہے یہ چھ مشہور کلمات ہیں جن میں سے ایک کلہ ہے کلہ کا موقد الاسماء ہے الاسماء میں بھی تمام اسماء کا مفہوم موجود ہے مگر اس کے بعد کلہ میں اس مفہوم کو دہرا کر تاکید پیدا کی گئی ہے کلہ کا اعراب اپنے موقد کے اعراب کے مطابق ہوتا ہے یہاں پر کلہ کی نصب الاسماء کی نصب کی وجہ سے ہے یہ مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے کلہ جب بھی تاکید کے لیے آئے گا تو اس کا مضاف الیہ ایک ضمیر ہوگی جو موقد کے مطابق ہوگی ہا ضمیر مجرور متصل واحد مؤنث غائب کی ہے ہا کی ضمیر الاسماء کی وجہ سے آئی ہے کیونکہ الاسماء غیر عاقل کی جمع ہے اس وجہ سے ضمیر واحد مؤنث کی لائی گئی ہے اب اس آیت کی ترکیب کی طرف پڑھتے ہیں واو حرف استنافیہ ہے علامہ فعل با فاعل ہے آدمہ مفعول اول ہے الاسماء موقد ہے کلہا مضاف مضاف الیہ ہو کے تاکید ہے اس کی موقد اپنی تاکید سے مل کر مفعول ثانی فعل علامہ اپنے فاعل اور دو مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا لا محالہ لہا من الاعراب اور اس کا ترجمہ ہوگا اور اس نے سکھایا آدم کو تمام کے تمام اسماء آیت کے دوسرے حصے کی طرف چلتے ہیں اس حصے میں سما اور الا حروف ہیں ریڈ کلر میں ارزا فعل ہے گرین کلر میں الملائکتی اسم ہے بلو کلر میں اور ہم ضمیر منصوب متصل پرپل کلر میں سما حرف عطف ہے ترتیب اور تراخی کے لیے استعمال ہوتا ہے ارزا عین را سواد فعل ماضی معروف صحیح فعل ثلاثی مجرد باب دوات سے ارزا یعرزو ارزن واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے یہ فعل
लाजिम और मुतअद्दी दोनों तरह से इस्तेमाल होता है। जब इसे मुतअद्दी माने में लिया जाए तो इसके मानी होते हैं किसी के सामने पेश करना। हम ज़मीर मंसूब मुत्तसिल जमा मुज़क्कर गायब अराज़ा के बाद हम की ज़मीर क्यों लाई गई है? ये ज़मीर उन चीज़ों के मुतल्लिक आई है जिनके नाम सिखाए गए। उन चीज़ों में आकिल और गैर आकिल दोनों नाम शामिल थे, इसलिए ज़मीर आकिलों के लिए लाई गई है। इसी तरह मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों की मौजूदगी में ज़मीर मुज़क्कर की लाई जाती है तो दोनों तरह से ज़मीर हम ही आती है। रखी है अला हर्फ जारा है, अलमलाइकती इसम है, मजरूर है, जमा मुज़क्कर है और मारफा है। आयत के इस हिस्से की तरकीब कर लेते हैं। सुम्मा हर्फ अतफ है, अरजा फेल बफाइल है, हुआ ज़मीर मरफू मुस्ततिर इसका फाइल है, हम मफूल है। अला जार अलमलाइकती मजरूर, जार मजरूर मुतल्लिक हो गए फेल अरजा के। फेल अपने फाइल मफूल और मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेल या खबरिया होकर अतफ हुआ पिछले जुमले पर ला महला ला मिन अल आराब और इसका तर्जुमा होगा फिर उनको पेश किया फरिश्तों के सामने। आयत के इस हिस्से में फा अम्बियोनी में नून नून वकाया है, ये भी हर्फ होगा, बाबी हर्फ है और इन्ना भी हर्फ है, रेड कलर में होंगे। अस्माई हाउलाई सादिकीना ये इसम है, ब्लू कलर में होंगे। अफ़आल में हरूफ मादा को हम ग्रीन कलर देंगे। कौला में काफ लाम, अम्बियूनी में नून बा हमजा, कुंतुम में काफ और नून हरूफ मादा हैं, इनको ग्रीन कलर दिया जाएगा। अम्बियूनी में वाव ज़मीर मरफू मुत्तसिल है और कुंतुम में तुम की ज़मीर मरफू मुत्तसिल है, ये दोनों सियान कलर में होंगी। अम्बियूनी में या ज़मीर मंसूब मुत्तसिल पर्पल कलर में नज़र आएगी। इस हिस्से का तज़िया शुरू करते हैं। फा हरफ अतफ है, कौला काफ और लाम मादे से, फेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब पैर से ही फेल एतफावी है, कौला यकूलू से वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है और इसका मतलब होगा कहा। अम्बियूनी फेल अमर है, नून बा हमजा मादे से गैर से ही फेल है, महमूज़ुल लाम सलासी मजीद फी बाब अफ़ाल से आया है, अम्बा युम्बिउ इम्बा अन जमा मुज़क्कर हाजिर से फेले अमर का सीगा बनाया गया है, तुम भी उन से। अब हम इसे फेले अमर बनाएंगे। हम जानते हैं कि जब भी बाब अफ़ाल से अमर का सीगा बनाया जाता है तो मुजारे में हमज़ असल को रखकर बनाया जाता है, तो सीगा होगा तो अम भी ऊना। मजूम होने से नून ड्रॉप हो जाएगा, अलामत मुजारे हटाने से सीगा पढ़ा जा रहा है अम भी ऊ। बहुत ज़मीर मफू मुत्तसिल इसका फ़ाइल है, दो मफूल चाहिए होते हैं इसे, एक वो जिसको खबर दी जाए और दूसरा वो जिस चीज़ की खबर दी जाए, और इसका तर्जुमा हम करेंगे तुम सब बता दो। नून नूने वकाया है, या ज़मीर मंसूब मुत्तसिल वाहिद मुतकल्लम की, बा हर्फ जर है, अस्मा इसम मजरूर है, मुज़क्कर है, जमा है, अस्मा मुनसरिफ लफ्ज़ है, इस पर तनवीन आनी चाहिए लेकिन ये बग़ैर तनवीन की है और आगे मजरूर इसम आ रहा है तो ये मुजाफ बनेगा, मुजाफ इलल मारफा होगा। हाउलाई इसम इशारा है, जमा है, मजरूर है। हाउलाई मबनी इसम है मगर क्योंकि मुजाफ के बाद आ रहा है तो हम इसे मजरूर तसव्वुर करेंगे। इन हर्फ शर्त है, कुन फेले माजी है, काफ नून मादे से गैर से ही फेल अजवाबी, बाब नून कवना यकुन से अजवाबी के कवायद अप्लाई करेंगे। माजी के सीगे में हरफ़ इल्लत मुतहरिक माँ कबल फ़तह माँ बाद मुतहरिक तो हरफ़ इल्लत अलिफ में तब्दील हो जाता है तो ये कवना से काना हो गया, और फिर मुजारे में हरफ़ इल्लत मुतहरिक माँ कबल साकिन माँ बाद मुतहरिक तो हरफ़ इल्लत अपनी हरकत अपने से पहले हर्फ को मुंतकिल करके खुद उस हरकत के मुवाफिक हर्फ में तब्दील हो जाता है। जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा है और तर्जुमा इसका होगा किसी चीज़ का वाक़या होना या हो जाना। कुंतुम फेले माजी के उन सीगों में से है जिनमें उनका इसम उनके साथ होता है तो तुम आगे इस्म काना आ रहा है, ज़मीर मरफू मुत्तसिल जमा हाजिर की है। हम जानते हैं कि काना का इसम मरफू और खबर मंसूब होती है। सादिकीना इस्मुल फ़ाइल है, जमा है, मुज़क्कर है, नखरा है, और हम जानते हैं कि काना की खबर मंसूब होती है तो मंसूब होगा और इसका मतलब होगा सच बोलने वाला या सच्चे। आयत के इस हिस्से की तरकीब करते हैं। फा हरफ अतब, कौला
फेल बफाइल हुआ ज़मीर मुस्ततिर मरफू इसका फाइल है। इस आयत में अल्लामा अरज़ा और कौला का फाइल जो है वो अल्लाह ताला है। अम्बियोनी से कौला का मकूला शुरू हो रहा है। अम्बियोनी फेल अमर है फाइल और नी जो है वो मफूल हो गया इसका। अम्बियो के दो मफूल होते हैं, दोनों मफूल बग़ैर सिला के आते हैं लेकिन बाज़ अवक़ात दूसरे मफूल के लिए बा की प्रपोजिशन भी इस्तेमाल होती है। यहाँ पर मैं बा को ऐसे प्रपोजिशन लूँगी और ये तरकीब में कुछ नहीं बनेगा। अस्माई मुजाफ हाउलाई मुजाफ इलैह होकर मफूल सानी अम्बियो फेल का। अम्बियोनी फेल अपने फाइल और दोनों मफूलों से मिलकर जुमला फेल या इंशाइया होकर मकूलुल कौल या मफूल बिही कौला फेल के लिए महलन मंसूब। कौला फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर जुमला फेल या खबरिया होकर अतफ हुआ पिछले जुमले पर ला महला लहा मिनल आराब। इन हरफ शर्त कुन फेल तुम इस्मुकाना और सादकीना इस्मुल फाइल अपने फाइल से मिलकर खबरुकाना महलन मंसूब हो जाए। सादिकीना इस्म फाइल है जो अपने फाइल से मिलकर शुभ जुमला होकर खबरू काना महलन मंसूब। काना अपने इसम और खबर से मिलकर जुमला फेलिया होकर शर्त इसका जवाबी शर्त महसूफ है जो कि फम भी उन्हीं भी असमा इहिम है। ये एक जुमला इस्तनाफिया है इस वजह से ये ला महला लहा मिनल आराब होगा और इस हिस्से का तर्जुमा होगा फिर कहा खबर तो मुझे उनके नामों की अगर हो तुम सच्चे। और अब इस पूरी आयत के बामहावरा तर्जुमे को देखते हैं। और आदम को सब के सब नाम सिखला दिए फिर उनको फरिश्तों के सामने पेश किया फिर फरमाया मुझे इनके नाम बताओ अगर तुम सच्चे हो। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।